हमने इसको बिल्कुल ज़ीरो कर दिया है। पहले आपने देखा था 35,000 कुछ 572 किलोमीटर चला हुआ था, लेकिन अब ये बिल्कुल ज़ीरो हो गया। इसके अंदर जो है ना 1 और 3 अगर आपको नज़र आ रहा हो तो इसके दरमियान में एक प्लेट भी है, ठीक है, ये एक प्लेट भी है, ठीक है। तो इस प्लेट के साथ ही आपने इस जगह पर आपने उंगली डालनी है, ऐसे खींचना है और आप इसको ऐसे घुमा देना है, ठीक है। तो इसको हम दोबारा से घुमाते हैं और ये अभी हमने इसको ज़ीरो कर लिया, ठीक है। इस तरह भी हम इस जो ना सेकंड वाले को भी इसको ज़ीरो करेंगे। इसको भी हम ऐसे साथ ही प्लेट छोड़ के प्लेट के साथ वाली जगह से हम ऐसे घुमाएंगे और इसको हमें घुमा कर ज़ीरो पर ले आएंगे, ठीक है। इस तरह ये भी हमारा ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद आपने जो नेक्स्ट स्टेप में जो है ना तीसरे उसको रोक करना है, ठीक है, वो भी आपने ऐसे ही उठा कर ज़ीरो कर लेना है। तो